श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मैं सर्पमित्र सूर्यकांत साहू। ये दो सांप है, एक अपना कॉमन करैत इंडियन और एक साइलेंट किलर। इसी को और यही है जो अपना बिस्तर में चढ़कर बाइट करता है, जिसे अभी पर्यावरण जंगल में सुरक्षित रिलीज कर रहा हूँ। जय भोले। और ये अपना गेहुआ नांग है, जिसे कल पुलिस लाइन रुद्री से ही विनय राय के यहाँ से रेस्क्यू कर लाया था। ये अपना लेटरिंग रूम में घुसा हुआ था। ये लगभग 4 फीट का है। जय भोले। बहुत तेज है। जय भोलेनाथ।